हमारा पास्ता बॉईल हो रहा है। इसमें नमक और तेल डालें तो इससे चिपकता नहीं है। 10 से 15 मिनट तक इसे बॉईल करें। उसके बाद वाटर को ड्रेन आउट कर लें। मैंने इसे पानी से निकाल लिया है, कुछ इस तरह दिख रहा है। अब ये ब्राउन हो चुका है, अब इसे हम निकाल लेते हैं। निकलने के बाद कुछ ये इस तरह लगेगा। एक कटोरी में इसे निकाल लेंगे। इसमें हम 2 चम्मच शुद्ध घी डालेंगे। अब इसमें हम 2 स्पून मैदा डालेंगे। इसे कंटिन्यू चलाते रहें ताकि ये सटे ना। ये ब्राउन हो चुका है। अब इसमें हम 2 कटोरी दूध ऐड करेंगे। अपने गैस की फ्लेम को तेज कर देंगे। इसे मिलाते रहें। बॉईल होने लगा है। अब इसमें हम वेजीज को ऐड करेंगे अपनी। मिक्स कर ले इसे अच्छे से। देख सकते हैं काफ़ी अच्छा दिख रहा है। इसमें वेजीज अच्छे से मिल चुकी है और ये काफ़ी बॉईल भी हो चुका है। आइए हम इसमें ऐड करते हैं मायोनीज। देख सकते हैं हमने डाल दिया है। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लें। कौन चीज़ ऐड करेंगे, ज़्यादा नहीं, बस 1 स्लाइस काफ़ी है। और फिर उसे अच्छे से मिला लें। काफ़ी अच्छे से बॉईल हो रहा है। इसकी कंसिस्टेंसी थिक रहनी चाहिए, ज़्यादा पतला ना करें। ये नमक स्वाद अनुसार। लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। अब इसमें ब्लैक पेपर डालेंगे थोड़ा सा। अब इसमें ऑरिगेनो डालेंगे 1/2 टीस्पून। अब इसमें रोस्टेड गार्लिक ऐड करेंगे। अब ये सबको अच्छे से मिला लें मीडियम फ्लेम पे। अब ये पूरी तरीके से बॉईल हो चुका है, आप देख सकते हैं। अब हम इसमें ऐड करेंगे हमारा पास्ता बॉईल किया हुआ। इसे अच्छे से मिला लें इसमें हाई फ्लेम पे। इसे आप 5 से 10 मिनट तक बॉईल होने दें। पास्ता ऐड करने के बाद आप अगर सूप कंसिस्टेंसी चाहते हैं तो आप उसे सूप भी रख सकते हैं। और ये हमारा पास्ता हो गया है रेडी। अब हम इसे जल्दी से एक बाउल में निकाल लेते हैं।